मैं सुरक्षा दूंगा, मेरी सरकार सुरक्षा देगी। कावड़ यात्री चलेंगे नीचे, ऊपर से हेलीकॉप्टर से निगरानी करो, दूर दूर तक देखो। एक तरफ पुष्प वर्षा कावड़ यात्रियों पे करो, और अगर कोई दंगाई किसी कावड़ यात्री की सुरक्षा में सेंध लगाने का कुत्सित प्रयास कर रहा है तो उसको भी वहीं पर उसको निशाना बना दो।